आज मैं आप सभी लोगों को यूपी के एक पुराने गांव की कहानी सुनाने जा रही हूँ जो एक आदमी की है। वह आदमी सुबह शाम डेली अपने खेत में जाया करता था, पर एक रात ठंड का मौसम था तो उसे किसी काम की वजह से खेत जाने में देर हो गई थी। लगभग 11 बज रहे थे तो ठंड का मौसम था। गांव के ज़्यादातर लोग सोने लगे थे और गांव में कुछ ही लोग दिखाई पड़ रहे थे। उस आदमी का खेत उसके घर से थोड़ी ही दूरी पर था। उसने चलना शुरू किया, पर इतना कोहरा पड़ रहा था तो उस आदमी को बहुत ठंड लग रही थी। रास्ते में एक बरगद का पेड़ था तो उस आदमी ने उस बरगद की पत्तियों को और लकड़ियों को तोड़कर उससे हाथ सेकने के लिए आग जलाई। जब वह अपने हाथ सेक रहा था तब उसे सामने से कोई आता हुआ दिखाई दिया। वह एक औरत थी जिसने सफ़ेद साड़ी पहनी थी और उसके घने काले लंबे बाल थे। उसे लगा कि उसके गांव की कोई औरत होगी तो उसने पुकारा कि कौन हो। उसने 2-3 बार यह शब्द बोला पर उस औरत ने कोई जवाब नहीं दिया। फिर जब वह आदमी उस औरत के थोड़ा सा करीब गया तो उसने फिर से उस औरत को पुकारा। तब उस औरत ने कोई भी जवाब नहीं दिया। उस आदमी की नज़र उस औरत के पैरों पर पड़ी, जो कि उस औरत के पैर उल्टे थे। तो वह आदमी समझ गया कि यह कोई उसके गांव की औरत नहीं बल्कि एक भूतनी है। उस आदमी ने बिना कुछ बोले निकलने का ठान लिया और वह आदमी अपने घर की ओर जाने लगा। और जब वह अपने घर की ओर जा रहा था तब उसने पीछे मुड़ के भी नहीं देखा, क्योंकि उसे यह दृश्य इतना खौफनाक लग रहा था कि उसे पीछे मुड़ के देखने की भी हिम्मत नहीं हुई। फिर जब वह अपने घर पहुंचा तो किसी से बिना कुछ बोले अपने बिस्तर पर लेट गया। पर जब वह रात में सोने की कोशिश कर रहा था तब उसे कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि वह औरत कौन हो सकती है। और वही दृश्य उस आदमी के आँखों में बार बार घूम रहा था और उस औरत के उल्टे पैर, लंबे घने बाल बार बार उसे दिखाई दे रहे थे। फिर जब सुबह हुई, जब सभी घर के लोग उठ चुके थे, तब उस आदमी ने अपने घर वालों को और पूरे गांव वालों को यह घटना बताई। उस रास्ते से सभी गांव वालों ने जाना बंद कर दिया और वह आदमी दूसरे रास्ते से अपनी खेत की ओर जाने लगा। फिर इस रास्ते पर आज तक कोई भी आदमी नहीं जाता है और रात में तो कतई नहीं। आज की कहानी यहीं पर ख़त्म हुई।